रियर ब्रेक पर चेंज करने की जरूरत रहेगा ना, एक वो बताता हूँ। सबसे पहले हैंड ब्रेक डाउन करना आपको, ठीक है। हैंड ब्रेक डाउन करने के बाद में 2 नंबर के नट खोलने हैं। ये खोलने के बाद में इस पिस्टन को ना, ये कट है, इसको कस के भीतर तक दबाना है, ना कि ऐसे पेचकस से। इसको घुमा घुमा के भीतर तक दबाना है, ठीक है। इसके ऊपर अल्ट्रा प्लस ले, ये हमने डिस्प्ले ले लिया इसके TVS के जेन्युइन। अब इसको जो आउटर प्लास है ना, आउटर प्लास की मदद से ऐसा दबाना है इसको। इसको घुमा के इस तरह बैठाना है। अभी पूरा बैठ गया तो इसको सीधा करके लगा देंगे।